जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाता है, आज उसका पापड़ बनने वाला है। आओ देखते हैं तो बताऊं इनमें से कौन सी गाड़ी चोरी की है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले क्या। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार एग्जाम में जो भी पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख दो। यही थी ना चोरी की गाड़ी।